नहीं जाना था कुछ नहीं यार जी गलत है हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। ये है मारुति की अल्टो। इसमें जो प्रॉब्लम है, गाड़ी जब स्टार्ट कर रहे हैं तो स्टार्ट करके छोड़ने के बाद जब गाड़ी को आइडल पे ऐसे ही छोड़ दे रहे हैं तो गाड़ी में एक आवाज़ आ रही है। गाड़ी जब एसी ऑन कर रहे हैं तो और ज़्यादा आवाज़ आ रही है, खड़खड़ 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 कर की आवाज़ आ रही है इसमें। और जैसे ही क्लच दाब रहे हैं और गाड़ी की आवाज़ बंद हो जा रही है, क्लच जैसे ही छोड़ रहे हैं तो आवाज़ आने लग रही है। इसमें क्या प्रॉब्लम है वो आपको दिखाने वाले हैं। ये देखिए, जैसे गाड़ी मैंने स्टार्ट कर दी है, अब स्टार्ट करके हल्का हल्का एक्सीलेटर देंगे तो आवाज़ आएगी। और जब एसी को ऑन कर देंगे तो आप एक्सीलेटर भी नहीं देना है, तब भी इसमें आवाज़ आती रहेगी। ये देखिए, अब आपको बाहर से दिखाते हैं। ये देखिए, ये इसके इंजन की कंडीशन है। ये देखिए, ये कंडीशन है इंजन की। अब ये इसमें जो प्रॉब्लम है, इस जगह से आवाज़ आ रही है गियर के साइड से। तो आवाज़ कैसी आ रही है, जैसे क्लच दाब रहे हैं तो आवाज़ बंद हो जा रही है, और जैसे ही क्लच छोड़ रहे हैं तो आवाज़ आ रही है। और एसी ऑन कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, एसी बंद करने पर हल्की आवाज़ आ रही है। जो इसमें दिक्कत जो आ रही है, उसमें गियर बॉक्स में प्रॉब्लम है, इसके क्लच प्लेट में। ऐसी शिकायत तब आती है जब इसके क्लच प्लेट का जब जो स्प्रिंग होता है, जो स्प्रिंग जब टूट जाता है अंदर, ये चटक जाए क्लच प्लेट, तब ये प्रॉब्लम आने लगती है। अब इसकी जो चेक करने के बाद इसको आप खोलते हैं। इसकी बैटरी हटाने के बाद एक बार और स्टार्ट करके चेक करेंगे इसमें। उसके बाद ये देखिए, लगाने के बाद स्टार्ट कर रहे हैं। यहाँ से स्टार्ट करने के बाद यहाँ से आप चेक करेंगे। यहाँ से फिल्टर इंटर खोल दिया है। अब यहाँ से भी एक बार चेक करेंगे, क्लच दाब के छोड़ के चेक करेंगे। ये देखिए, आवाज़ इस जगह से आ रही है गियर बक्स से। तो अब इसका गियर बक्सा खोलेंगे। ये देखिए, बाकी अब इस जगह से आवाज़ लग रही है। अब इसकी सारी फिटिंग खोलेंगे, उसके बाद आपको दिखाते हैं इसमें जो आवाज़ आ रही है। ये देखिए, गाड़ी स्टार्ट करने के बाद जैसे ही एसी ऑन कर रहे हैं तो खड़खड़ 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 की आवाज़ आती है। क्लच दाब रहे हैं, आवाज़ बंद हो जा रही है, और जैसे ही क्लच छोड़ रहे हैं आवाज़ आने लग रही है। तो इसमें है क्लच पेड में प्रॉब्लम है इसकी। या तो इसकी स्प्रिंग टूट गई है, या फ्राइवल की या कोई पत्ती टूट के उसमें प्रेशर प्लेट की गिर गई है फ्राइवल पर, तो इस वजह से ये आवाज़ आने लगती है। तो इसकी सारी फिटिंग खोलते हैं और गियर बक्से को उतार कर देखते हैं उसमें क्या प्रॉब्लम है अंदर, क्यों आवाज़ कर रही है। क्लच दाब रहे हैं तो आवाज़ आ रही है, क्लच छोड़ रहे हैं आवाज़ बंद हो जा आने लग रही है, और क्लच दाबने पर बंद हो रही है। तो इसकी सारी फिटिंग खोलते हैं। ये देखिए, ये ऊपर साइड से गियर बक्से की है, खोलते हैं। ये देखिए, इसका एक्सेल जो निकाल रहे हैं तो इसका हब में जाम हो गया है एक्सेल। तो इसका पूरा हब खोलेंगे, हब समेत निकालेंगे इसको। बेरिंग जाम हो गया है, बेरिंग में जाम हो गया है एक्सेल। इसका पूरा हब बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए, पूरा आपका पूरी फिटिंग खुल गई है। अब इसका एक्सेल भी फंसा है, अंदर से एक्सेल निकाल के पूरा हवा डालेंगे लगे। तो इसकी ये देखिए, एक्सेल निकालने के बाद इसको हटा देंगे, पूरा अलग कर देंगे। एक्सेल हटा दिया है, बाकी सारी फिटिंग खुल गई है। अब इसके गियर बॉक्स को खोल लिया है। ये देखिए, गियर बॉक्स खोलने के बाद ये रहा इसका क्लच का बेरिंग, और ये रही इसकी क्लच प्लेट। ये इस जगह कसी रहती है। ये देखिए, ये लगी है क्लच प्लेट। तो इसको खोलते हैं, देखते हैं क्लच प्लेट में क्या प्रॉब्लम है इसकी। और बाकी का क्लच बेरिंग तो बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है क्लच बेरिंग में। अब इसकी क्लच प्लेट को खोलने के बाद देखते हैं इसमें क्या स्प्रिंग टूटी है, क्या इसमें कोई पत्ती प्रेशर प्लेट की गिर गई है, टूट के चेक करते हैं। ये देखिए, क्लच प्लेट को बाहर निकाल लिया है। ये देखिए, ये इसकी क्लच प्लेट है। ये रही, ये क्लच प्लेट रही है इसकी। ये फ्राइवल है, प्रेशर प्लेट। ये देखिए, ये प्रेशर प्लेट और ये क्लच प्लेट। ये देखिए, ये बेरिंग स्प्रिंग जो दिख रही है, ये स्प्रिंग जो है इसमें यहाँ से टूट गई है। यहाँ से पत्ती जो लगी रहती है स्प्रिंग की, जो अंदर दबाव मारती है इस पर, वो
पत्ती टूट गई है, यहाँ से स्प्रिंग बाहर आ गई है थोड़ी सी। ये देखिए, ये इसमें प्रॉब्लम थी। इसमें गाड़ी में इसी वजह से ये आवाज़ आ रही थी। जैसे ही गाड़ी को स्टार्ट करके छोड़ रहे, एसी ऑन कर रहे, तो बहुत ज़्यादा खटखट की आवाज़ आ रही थी। तो अब इसकी न्यू क्लिच प्लेट को लगा दिया है इसमें। ये देखिए, न्यू क्लिच प्लेट लगा दिया। अब इसकी क्लिच बेयरिंग को भी नया डालेंगे। पुराना वाला हटा दिया है वो भी, लेकिन जो पुराना वाला जो बेयरिंग था वो भी ठीक था, लेकिन आवाज़ कर रहा था वैसी। लेकिन इस तरीके से आवाज़ नहीं आ रही थी जैसे कि वो आवाज़ क्लिच प्लेट कर रही थी। अब ये देखिए, क्लिच बेयरिंग लगाने के बाद सब कुछ तैयार है। गियर बक्से को कंप्लीट करके आपको दिखाते हैं। इसमें अब आवाज़ जो आ रही थी अब बिल्कुल साइलेंट हो गई है, कोई दिक्कत नहीं है अब आवाज़ में। ये देखिए, गाड़ी स्टार्ट है। ये देखिए, गाड़ी स्टार्ट। अब इसकी एसी को ऑन करेंगे बंद करके दोबारा से। ये देखिए, कोई आवाज़ नहीं है। अब एसी को ऑन करेंगे, फिर चेक करेंगे दोबारा से। जब एसी ऑन कर रहे थे तो बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी। अब इसमें कोई आवाज़ नहीं है एसी ऑन करने पर भी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ये देखिए, अंदर से आपको दिखा दिया है, अब बाहर से भी आपको दिखाते हैं। ये देखिए, अब इसमें कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है। देखो, साइलेंट इंजन हो गया है। एसी ऑन करने पर भी और एसी बंद करने पर भी किसी भी तरीके की कोई आवाज़ अब नहीं आ रही है।